हेलो दोस्तों, नमस्ते। आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। आप सभी कैसे हो? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। दोस्तों, आज के मैं इस वीडियो में आपको पोर्टेबल फीटल डॉपलर के बारे में बताऊंगा। पोर्टेबल मतलब होता है दोस्तों कि इजीली कैरी कर सकें उसको, और अपन एक पॉकेट जो होता है उसका इतना साइज़ होता है जिससे अपन इजीली इसको कैरी करने में आसानी होती है। तो दोस्तों, फीटल डॉपलर का जो काम है, इसका काम है कि बच्चे की जो फीटल हर्ट होती है ना, बच्चे की जो हर्ट होती है गर्भावस्था में, तो उनको सुनने में काम आता है। ठीक है। और आप जैसे कि सामने देख रहे हो वीडियो के अंदर, ये इसका पावर ऑन और ऑफ का बटन है। इसको ऑन करने के बाद, और ये इसका रिसीवर होता है जो दोस्तों ये क्या करता है, साउंड को साउंड की वेव्स को भेजता है फीटल तक। और फीटल तक भेजने के बाद वहाँ से ये जो इससे यहाँ से साउंड की वेव्स निकलती हैं, और निकलने के बाद जो साउंड की वेव ये भेजता है, और फिर इसके बाद बच्चे से वापस टकरा के आने के बाद ये रिसीव करता है उनको। और रिसीव करने के बाद ये रिसीव करता है, रिसीव करके और फिर इस वायर के ज़रिए इसमें नहीं कैलकुलेट करता है जो भी ये रिसीव करने के बाद जो भी सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट होती है जो इसके अंदर, वो इसको कलेक्ट करके, और जो इसका जो भी इनपुट होता है वो यहाँ दिखाता है डिस्प्ले पे, और बाकायदा आवाज़ भी आती है। ठीक है। तो जैसे अभी मैं अपने हाथ पे इसको ऐसे फेरूँगा ना, तो देखो आपको आवाज़ भी आ रही होगी, है ना। तो ये देखो ऐसे डिटेक्ट करता है, तो इस तरीके से। और इसके पीछे एक बैटरी लगती है, और आप इस बटन को दबा के इसकी साउंड वॉल्यूम बढ़ा सकते हो, ये देख रहे हो, और इसको कम भी कर सकते हो, एडजस्ट भी कर सकते हो। तो ठीक है दोस्तों, इसका यही काम है। और ये आपको अलग अलग कंपनी का भी मिल जाएगा, जैसे कि फ़िलिप्स का मिल जाएगा, वीपीएल का मिल जाएगा, एक्यूशोर का मिल जाएगा, डॉक्टर मॉर्फिन का मिल जाएगा। तो ये ऐसे मिल जाएगा। ठीक है दोस्तों, ये इसके अंदर ये रिचार्जेबल बैटरी होती है, और ये रिचार्जेबल बैटरी। ठीक है। और यहाँ पे इसके ऊपर की साइड में आपको जैसे कि देख रहे हो, ये यूएसबी केबल, इसमें आप जो ईयरफोन का भी यूज़ कर सकते हो, और यहाँ से चार्जर का भी चार्ज कर सकते हो इसको। तो ठीक है दोस्तों, ये तो हो गया इसका रिव्यू, और मैंने इसका काम भी बता ही दिया आपको। तो ठीक है दोस्तों, थैंक यू। वीडियो को लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना। थैंक यू दोस्तों।